बहुत दिन हो गए मैंने शिकार नहीं किया। मैं आज शिकार करूंगा, अभी करने जा रहा हूँ। मेरे पता नहीं कि अज़म कहाँ चली गई। मैं तो रो रो के परेशान हो गई। पता नहीं कब आएंगे वो, पता नहीं। पता नहीं मेरी पिया दिन कहाँ चली गई। उस शेर ने तो नहीं खा लिए जो बोल रहा था मैं आज खाऊं। अभी तक नहीं लौटे, मैं सबले में देख आई। अब मैं अपने घर आ जाती हूँ। मैं सबले में देख आई, अभी तक लौट के नहीं आए। मैं कहाँ ढूंढूं अब ऐसे में। शाम भी होने को जा रही है, पता नहीं कहाँ रह गई। मेरा तो रो रो के बुरा हाल हो गया। अब मैं क्या करूं, अब मैं क्या करने जाऊं, कहाँ ढूंढूं मैं। मैं तो काफ़ी दूर आ गया उड़ते उड़ते। पता नहीं मेरी महबूबा घर पे अकेली क्या कर रही होगी। चल के मुझे देखना चाहिए। अभी जाता हूँ मैं, थोड़ी देर में रुक जाओ ज़रा तुम। पता नहीं कहाँ चली गई होगी, पता ना ढूंढ रही होगी मुझको। सुबह से मुझे शाम हो गई, अभी तक मैं घर नहीं पता नहीं अभी तक नहीं आया। आगे आगे कहाँ से आए हैं ये अब। मेरा रो रो के बुरा हाल हो गया। कहाँ से आए हो तुम अब। कहीं नहीं, मैं यहीं टहलने गया था। अब बिगर बताए मुझसे कहाँ जाते हो तुम। कम से कम मुझे बता तो दिया होता। मैं तुम्हारे बिना मेरा रो। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर करेंगे अगले मिलेंगे वीडियो के साथ।